देखिए जो कि अभी हमारा एग्जाम होने वाला है सुप्रीम कोर्ट का टाइपिंग का, जो कि नेक्स्ट स्टेज है। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करना चाहूंगा उससे रिलेटेड। चलिए डिस्कस करते हैं। पहला पॉइंट ये है कि आपकी मिनिमम स्पीड 35 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए। ठीक है, आप मतलब 35 वर्ड्स पर मिनट तो एटलीस्ट होनी चाहिए। और नेक्स्ट पॉइंट है कि वो जो मिस्टेक्स अलाउ करेंगे इट वुड बी 3%। ठीक है, यानी कि आपकी जो एक्यूरेसी होनी चाहिए इट शुड बी 97%। ठीक है, कि जितने भी आपके वर्ड्स होंगे उसका आप 3% निकाल दो तो उतने वर्ड्स में वो उतने वर्ड्स गलत अलाउ करेंगे। नेक्स्ट देखिए पॉइंट है हमारा कि जो एग्जाम का जो ड्यूरेशन होगा वो 10 मिनट होगा। आपको पूरा जो भी टेक्स्ट दिया जाएगा उसको 10 मिनट में टाइप करना होगा विद 97% एक्यूरेसी। और मिनिमम स्पीड 35 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए, जैसा कि डिस्कस किया था पहले। और हमें जो कि टेक्स्ट की एक हार्ड कॉपी दी जाएगी और उसमें मिनिमम 1750 की स्ट्रोक्स तो होंगे ही होंगे, जो कि आपको 10 मिनट में टाइप करने होंगे। ठीक है, और हो सकता है कि इसमें 1 से 2 शीट भी हो सकती है, 1 शीट भी हो सकती है, डिपेंड्स। नेक्स्ट होगा कि जो हमारी टाइपिंग होगी वो वर्ड पैड में होगी, ना कि एमएस वर्ड में होगी, क्योंकि वर्ड पैड में ये टूल डिटेक्ट नहीं कर पाता है कि जब आप गलती करते हो तो उसको हाईलाइट नहीं करता वर्ड पैड। ठीक है, तो इस वजह से वर्ड पैड में आपको टाइपिंग करनी होगी। नेक्स्ट पॉइंट है देखिए कि बैक स्पेस के बारे में मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन हो सकता है कि मैक्सिमम चांसेस है कि बैक स्पेस अलाउ करेंगे। फिर भी आप रिस्क मत लेना, अपने हिसाब से कोशिश करिएगा कम से कम बैक स्पेस यूज करने की। ठीक है, जो लास्ट की पॉइंट है वो ये है कि आपको एग्जाम में अपियर होने से पहले आपको अपनी स्पीड 40 वर्ड्स पर मिनट रखनी होगी, ताकि वहां नर्वसनेस की वजह से, एग्जाम सिनेरियो की वजह से आपका 5 जो वर्ड्स पर मिनट की स्पीड है वो कॉम्प्रोमाइज कर दे आपकी स्पीड को। ठीक है, चलो थैंक यू।